हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि बच्चों को अगर खांसी हो जाए तो हम उसे कैसे क्योर कर सकते हैं, मतलब उसे कैसे भगा सकते हैं। देन आफ्टर दैट हम ये भी देखने वाले हैं दोस्तों कि आखिर खांसी होती क्या है और हमें खांसी के दिनों में क्या चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए जिससे बच्चा जो है वो बीमार ना हो जाए। तो दोस्तों, अभी इसी सिलसिले में मैं ये वीडियो लेके आई हूँ आपके लिए। तो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल ये लोग तो सभी मानते हैं कि बच्चे भगवान का रूप होते हैं और वो हर एक परिवार की बहुत बहुत जान ही होते हैं। जैसे कहो तो उनका घर में रहना, उनका चहलना पहलना, ये हर एक सदस्य के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण होता है। लेकिन अगर वही बच्चा आपका बीमार हो जाए तो पूरे परिवार वाले टेंशन में ही आ जाते हैं। अभी थोड़ी सी बीमारी होना ये कुछ ज़्यादा बड़ी बात नहीं दोस्तों। अभी लाइफ है, कभी कभी हम हेल्दी रहते हैं, कभी कभी तो छोटी मोटी बीमारियां होती रहती हैं। लेकिन दोस्तों, अगर हम ये बात ही हमेशा याद रखें कि छोटी मोटी बीमारी जो है वो हमें धीरे धीरे जैसे ही समझ आए वैसे ही उनका निवारण करना ज़रूरी है। मतलब हम उसे कहते हैं कि उन्हें इलाज करना ज़रूरी है। क्योंकि बहुत बार ऐसा भी होता है दोस्तों कि हम सोचते हैं कि इतना सा है, इतनी सी खांसी तो है, कुछ नहीं, ख़त्म हो जाएगी, या फिर इतना सा बुखार तो है, ख़त्म हो जाएगा। और हम ऐसे ही इसी चक्कर में क्या करते हैं दोस्तों कि पूरी तरह से इग्नोर कर देते हैं और फिर वो वही छोटी सी बीमारी जो है वो बड़ी बीमारी का रूप ले लेती है और हमें और दिक्कत होती है। तो दोस्तों, सबसे पहले आज हम वीडियो में क्या क्या देखने वाले वो मैं आपको फिर से बता देती हूँ। और फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखने वाले हैं कि आखिर खांसी है तो क्या है और खांसी आखिर किस वजह से होती है। देन आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू सी, उसके बाद हम देखने वाले हैं कि ऐसी कौन कौन सी बातें हैं हम कर सकते हैं जिससे बच्चे खांसी से दूर रह जाएं, या फिर अगर उन्हें खांसी हो गई है तो ज़्यादा करके उस समय में वो चीज़ें बच्चों ने करनी ही नहीं चाहिए। देन आफ्टर दैट हम देखने वाले दोस्तों कि हम अगर बच्चों को खांसी हो जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का इलाज जल्द से जल्द कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना समय गवाए वी मूव टुवर्ड्स आवर फर्स्ट टॉपिक, दैट इज़ कि हम बच्चों की खांसी आखिर होती क्या है। तो बहुत बार दोस्तों, अगर आपको पता होगा या नहीं, लेकिन मैं फिर से आपको बता देती हूँ कि देखिए, जो है हमारे वातावरण में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो प्रेजेंट होता है। अब वो गैस के फॉर्म में होता है और जो है वो एयर के फॉर्म में भी हम उसे कह सकते हैं। वो हमें दिखता तो नहीं है, लेकिन प्लांट्स और एनिमल्स देन वी अल्सो, हमें भी जो है उनकी ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, क्या होता है कि जब हम जी रहे होते हैं तो हमें ऑक्सीजन की जो है वो बहुत बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि विदाउट ऑक्सीजन वी कांट लिव। अगर ऑक्सीजन हमें नहीं मिला तो हम बिल्कुल भी जी ही नहीं सकते। तो क्या होता है दोस्तों कि ऑक्सीजन जो है वो हम अपने अंदर लेते हैं, मतलब ब्रीथिंग एज हम कहते हैं, हम अपने अंदर ऑक्सीजन लेते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हम अपने नोज़ के द्वारा बाहर छोड़ते हैं।
और इसी प्रोसेस को अगर आप कहा जाएं तो साइंस के टर्म में उसे ब्रीदिंग प्रोसेस कहते हैं। मीन्स टेकिंग द ऑक्सीजन इनसाइड द बॉडी ऑफ inside the body by human being and throwing the carbon dioxide outside in the surrounding area. That process with the help of the nose we call it as a breathing. मतलब दोस्तों कि हम जो हैं मतलब कौन सा भी लिविंग एनिमल्स का कहें एक्सेप्ट प्लांट्स को हम बाजू को रखते हैं, ऐसा कौन सा भी लिविंग एनिमल जो है जो ऑक्सीजन को अपने शरीर के अंदर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ता है, वो नोज़ की मदद से अपने नाक की मदद से उसे हम ब्रीदिंग कहते हैं। और ऑक्सीजन ऐसी बात है दोस्तों कि अगर हम ऑक्सीजन हमें नहीं मिला तो हम जीवित ही नहीं रह सकते। इट इज़ आवर बेसिक नीड ऑफ आवर बॉडी। और जब हमारे बॉडी में जो है वो डिस्टर्बेंस होती है बहुत बार, तो क्या होता है कि जब हम ऑक्सीजन अंदर लेने की कोशिश करते हैं या कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ने की कोशिश करते हैं, तब हमारे बॉडी के अंदर जो हमारी यहाँ पे पाइपलाइन होती है, आप उसे कह सकते हैं, उसमें डिस्टर्बेंस तैयार होती है। और इसकी वजह से जो हम ऑक्सीजन अंदर ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ रहे हैं वह लेने के लिए तकलीफ़ होती है। और इस तकलीफ़ की वजह से जो है हमें उसका रिएक्शन ये आता है कि हमें खांसी होती है। और यह बात हम बड़ों में भी होती है दोस्तों। देन आफ्टर दैट यह बात जो है वो जो है बच्चों में भी होती है। इसकी वजह से खांसी जो है हमारे अंदर आ जाती है। इसीलिए अगर आप देखोगे कि अगर आजू बाजू धुआं होगा तो हमें खांसी आती है। अगर गले में कुछ अटक जाता है तो हमें खांसी आती है। या फिर खट्टा अगर कुछ खाया जाए ज़्यादा तो हमें खांसी आती है। तो दोस्तों अभी ये तो हमने देख लिया कि खांसी जो है वो क्यों आती है और खांसी आखिर है ही क्या। दैन नेक्स्टली दोस्तों वी आर गोइंग टू सी दैट व्हाट वी हैव टू डू। हमें ऐसा क्या करना चाहिए कि जिससे खांसी बच्चों को ना आए, या फिर अगर बच्चों को खांसी अगर हुई तो हमें क्या बातें अवॉइड करनी चाहिए। दैन दोस्तों नेक्स्ट वी आर गोइंग टू सी दैट कि खांसी अगर बच्चों को आई है या फिर खांसी अवॉइड करने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों कि ज़्यादा से ज़्यादा जो खट्टी चीज़ें हैं, जैसे हम कहते हैं अचार कहते हैं, इमली कहते हैं, वो तो ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड कीजिए। अगर ठीक है कभी कभार खा लिया कोई बात नहीं एज अ टेस्ट के लिए, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा खाने की गलती मत कीजिए, क्योंकि इससे भी आपकी जो बॉडी सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाती है और खांसी आ जाती है। अब ये बात सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है दोस्तों, ये बड़ों के लिए भी यही सिम्टम है, यही सेम सॉल्यूशन है। एंड जो है वो बच्चों के लिए भी यही सेम सॉल्यूशन है। देन आफ्टर दैट अगर आपने कुछ चीज़ें खा भी ली, अचार आप कह सकते हो या फिर कैरी कह सकते हो या फिर दही वगैरह ताक वगैरह, अगर आपने उसका सेवन कर भी लिया तो तुरंत उसके बाद पानी तो बिल्कुल मत कीजिए। ये गलती करने की कीजिए ही मत, क्योंकि क्या होता है दोस्तों कि रिएक्शंस जो हैं वो एक साथ हो जाती है दोनों इसकी सब्सटेंस की,
और इसकी वजह से जो है हमें खांसी आने की संभावना, खांसी बढ़ने की संभावना जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो जाती है। देन आफ्टर डैट दोस्तों, आपको ये बातें खुद के लिए भी याद रखनी है और बच्चों के लिए भी याद रखनी है। और दोस्तों, ये जो बातें थी ना, वो हमारी दादी, बहुत लोग की दादी कहती ही ऑलरेडी कि अगर कुछ खट्टा खाया, अचार के ऊपर पानी अगर हमने तुरंत पी लिया तो हमारी दादी जो है वो हमें डांटती है। लेकिन हम ये सोचते कभी कभी कि इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है, लेकिन दोस्तों ये बात हमें पता नहीं होती है। इसलिए कभी कभी हम सोचते कि कुछ नहीं किया तो भी क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन कभी कभी जो बड़े लोग कहते हैं दोस्तों, उनके पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। दे आर नॉट ऑलवेज रॉन्ग। वी हैव टू ऑल्सो रिमाइंड दैट थिंग्स ऑल्सो। दैन नेक्स्ट जो है दोस्तों, अभी हम देखेंगे कि आपको खांसी के दिनों में क्या चीज़ें अवॉइड करनी है आपके बच्चों के लिए। तो बच्चों को सबसे ज़्यादा याद ये भी रखिए कि खांसी के दिनों में अगर बच्चा आपका खांस रहा है तो उन्हें फ्रिज की जो ठंडी चीज़ें हैं वो देना अवॉइड ही करें, मतलब उन्हें वो दे ही मत। आफ्टर डैट दोस्तों, आप और बातें कुछ कर सकते हो, जैसे उन्हें ठंडी चीज़ें जो आइसक्रीम वगैरह है वो बाहर से भी खाना अलाउ ना करें। दोस्तों ये तो हो गया कि आप जो है बच्चों को कैसे खांसी से दूर रख सकते हो, या फिर अगर खांसी अगर हो गई बच्चे को तो आपको क्या चीज़ें जो है वो अवॉइड करनी है। देन नेक्स्ट हम देखेंगे दोस्तों कि अगर बच्चे को खांसी हो जाए तो हम उसे क्या सॉल्यूशन दे सकते हैं, मतलब क्या हम उसका इलाज कैसे घर पे ही कर सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों आयुर्वेद जो है ना वो बहुत बहुत यूज़फुल है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे आयुर्वेदिक ग्रंथों में वो ऑलरेडी बताई गई है, और जिनका इलाज, मतलब इंसान अगर बीमार हो जाए तो उसका इलाज ऑलरेडी वो आयुर्वेद में दिया ही गया है। और इसी को आजकल नानी के नुस्खे भी कहते हैं, या फिर दादी के नुस्खे भी कहते हैं। और यह बात जो है ना दोस्तों कि हमारे मतलब पहले जो थे, हम उसे कहते थे, हमारे दादी को, नानी को यह बात पता रहती थी कि अगर बच्चे को खांसी हो जाए तो क्या करना चाहिए, अगर बच्चा तप जाए, फीवर हो जाए तो क्या करना चाहिए, और वो उन्हें दे देती थी। इसलिए ऐसा होता था दोस्तों कि हाँ, पुराने ज़माने में ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर के पास भी जाना नहीं पड़ता था, या फिर मेडिकल में भी नहीं जाना पड़ता था, क्योंकि हमारे बुज़ुर्गों को पता रहता था कि कुछ नहीं, इसकी वजह से कुछ हुआ होगा, एक काम करते इसे ये काढ़ा बना के देते हैं, या फिर कुछ किचन की चीज़ें अगर होगी तो वो दे देते, ताकि सामने वाले इंसान की जो बीमारी है वो कम हो जाए। और ज़्यादा जो है आयुर्वेद में बहुत सारे ऐसी भी बातें दोस्तों कि उसके साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होते हैं। तो नेक्स्ट ऑफ ऑल वी मूव दोस्तों, कि हम बात कर रहे थे कि अगर बच्चों को खांसी हो जाए तो हम क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर बच्चों को खांसी हो जाए तो आप उन्हें शहद भी दे सकते हो। दिन में अगर आप सुबह को शहद दोगे, शाम को शहद दोगे तो भी उसके लिए बहुत लाभकारी होगा।
और आफ्टर डैट दोस्तों, मतलब आप ऐसा भी कर सकते हो कि सुबह 1 चम्मच शहद बच्चों को दे दो, रात को शाम को 1 चम्मच शहद दे दो, तो भी आपके बच्चे की खांसी धीरे धीरे कम हो ही जाएगी। दैन दोस्तों, नेक्स्ट जो बात है, हम और भी कुछ कर सकते हैं, जो हम कहते हैं दूध और हल्दी। दूध और हल्दी जो है दोस्तों, वो गरम करके बच्चे को दे सकते हैं। अब दूध और हल्दी जो है वो आप अर्दनवेयर में उसे दीजिए, मतलब अगर हम कह सकते हैं तो मिट्टी का जो है पॉट जो होता है, छोटा सा पॉट जो हम पूजा के लिए, संक्रांति पूजा के लिए यूज़ आउट करते हैं, उसमें भी आप दूध और जो है हल्दी, उसका जो प्रमाण है प्रॉपर क्वांटिटी में कर सकते हो। अगर आपने इतना भी किया कि 1 कप जो है वो उसमें थोड़ी सी आधा चम्मच भी या फिर उससे कम भी हल्दी अगर मिक्स आउट की और वो बच्चों को पीने के लिए दी, सुबह एक बार वैसा मिक्सचर करके उसे दीजिए, शाम को मिक्सचर करके दीजिए, तो भी बच्चे को खांसी के लिए बहुत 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 राहत मिलेगी। और दोस्तों कि अगर खांसी हो जाए ना बच्चे को, तो इतना डरिए मत, क्योंकि ये बात भी याद रखिए कि अगर हमारी हेल्थ है तो जैसे हम हमेशा हेल्दी रहते हैं, वैसे कभी कभार हमारी हेल्थ बाहर की कंडीशन की वजह से, मतलब अगर बाहर का वातावरण जो है वो अगर बहुत कोल्ड है, तो ठंडी तो खांसी होना आम बात है। इसके लिए यह देख के चौंकिए मत या फिर घबराइए मत, और उस समय में बच्चे का सहारा भी बनिए, क्योंकि कहते हैं दोस्तों कि बच्चे की आधी बीमारी तो उसकी माँ ही दूर कर सकती है। मतलब अगर बच्चे को प्यार से अगर भी बुलाया जाए ना दोस्तों, या फिर प्यार से उसके सर के ऊपर हाथ भी रखा जाए, तो भी बच्चे को अच्छा फील आउट होता है। हाँ, भले ही वो खांसता रहे, लेकिन उसे एक जो हम कहते हैं मन शांति मिलती है कि नहीं, मेरी माँ मेरे साथ है। और इसके लिए आपको बच्चे की माँ ही बनना ज़रूरी नहीं है दोस्तों। अगर आपकी इच्छा हो ना दोस्तों, तो अगर आप उसकी बहन होगी तो भी माँ बन सकते हो। अगर आप भाई होगे तो भी माँ बन सकते हो। देन आफ्टर दैट, अगर आप उसकी सहेली होगी तो भी आप माँ बन सकते हो उस वक्त। या फिर अगर आप फ्रेंड भी होगे तो भी आप माँ बन सकते हो उसकी। मतलब उसे ये मॉरल सपोर्ट मिलेगा, मतलब उसे ऐसा लगेगा कि कोई तो भी मेरे साथ है, एंड दैट थिंग्स फील मोर सिक्योर टू दैट किड। उस बच्चे को वो और सिक्योर लगेगा, और फिर वो भी कोशिश करेगा कि नहीं, खांसी मुझे आई है तो कोई बात नहीं। और फिर उसके मतलब बच्चे को मॉरल जो है साथ भी दीजिए। आफ्टर दैट फिर उसका इलाज भी कीजिए, और वो भी टाइम टू टाइम। दोस्तों, फिलहाल के लिए तो इतना ही। अगले वीडियो में आपके लिए मैं कुछ फिर से नया लेकर आऊँगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई दिस वीडियो एंड गिविंग योर प्रेशियस टाइम। आपका ये प्रेशियस टाइम देने के लिए बहुत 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 शुक्रिया। अगर मेरे चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब माय चैनल, नीचे जो है बेल आइकन वो दिया ही होगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो जस्ट लाइक माय वीडियो, आफ्टर दैट कमेंट, शेयर विथ योर फ्रेंड्स। थैंक यू सो मच अगेन, थैंक यू सो मच।
और दोस्तों, अगर आपको और भी कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग बातें चाहिए होगी तो यू कैन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, यू कैन फॉलो मी ऑन फेसबुक। फेसबुक पे भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो। आफ्टर डैट दोस्तों, मेरी एक वेबसाइट ही भी है, शिव गौरी इंफॉर्मेटिक वर्ल्ड जो है, उस पर भी आप विज़िट कर सकते हो। और उसमें भी बहुत सारे एजुकेशनल से रिलेटेड ही इंफॉर्मेशन है, कुछ वीडियोस भी हैं। अभी उसमें जो है वो श्रम कार्ड आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ऐसे बहुत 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 सारी चटपटी चीज़ें हैं। देन यू कैन ऑल्सो विजिट माई ओन ब्लॉग। थैंक यू सो मच, टेक केयर, बाय बाय ऑल ऑफ यू।